2019 के आम चुनाव के लिए सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट पार्टी ने अपना चुनाव प्रचार अभियान शुरू कर दिया है। एसडीएफ राज्य भर में सार्वजनिक सभाओं का आयोजन कर रहा है और घर घर जाकर चुनाव प्रचार कर रहा है। पिछले सप्ताह ही केंद्र कार्यकारी बैठक के बाद सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट पार्टी के अध्यक्ष पवन चामलिंग ने 2019 के आम चुनाव के लिए चुनाव अभियान शुरू करने की घोषणा कर दी थी और उसी के आधार पर विभिन्न सभाओं का आयोजन किया जा रहा है। आपको बता दें कि पश्चिम सिक्किम राजनीति का गढ़ है और हाल ही में बाईचुंग भूटिया और प्रदेश के मुख्यमंत्री पवन चामलिंग के भाई आरएन चामलिंग ने अपनी पार्टी लॉन्च की है। विपक्षी सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा पार्टी भी घर घर जाकर चुनाव प्रचार अभियान में जुटी हुई है। सिक्किम के सत्तारूढ़ पार्टी सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट ने 2019 के आम चुनाव के लिए चुनाव प्रचार अभियान शुरू किया है और सिक्किम के विभिन्न जगहों पर छोटी छोटी सभाएं और रैलियां आयोजन करके एसडीएफ ने चुनाव प्रचार का प्रचार अभियान को तीव्रता बनाई है। वन विभाग के अधिकारी प्रांजित भौमिक ने बारामूला इलाके से एक बोलेरो कार जब्त की है। इस कार में कीमती पेड़ों के कूंदों की तस्करी हो रही थी। हालांकि कार का ड्राइवर मौके से फरार हो गया। बता दें कि रोजाना यहां जंगलों में पेड़ काटे जाते हैं और उनकी तस्करी की जाती है। हालांकि गुप्त सूचना के आधार पर वन विभाग ने कार का पीछा किया और साल, सेगुन तथा अन्य पेड़ों के कूंदे जब्त किए। यह कार सोनामुरा के निवासी अब्दुल करीम नामक शख्स की है। TR071870 একটা 407 গাড়ি টাটা, তো সেটাতে প্রচুর পরিমাণে ইলিগ্যাল লোডেড টিম্বার ছিল। তারপর সেটাকে ধাওয়া করতে করতে আমরা সেটাকে কল্যাণপুর পের হয়ে সেটা ভায়া আমপুরা রোডে সেটা আলটিমেটলি আমরা বড়মুড়া পাহাড়ের ভিতরে আমরা সেটাকে আটক করি। এখন পর্যন্ত আমরা যেটা এস্টিমেটেড করেছি এখানে প্রায় 4-5 কাম, মানে আপনি বলতে পারেন 1 কামে 35 সেফটি কার্ড থাকে, তো ততটা কার্ড আমরা ওই গাড়িতে পেয়েছি। उत्तर पूर्व छात्र संघ यानी नेसो के सलाहकार डॉक्टर समुज्वल भट्टाचार्य ने पूर्वोत्तर की परिस्थितियों से ममता बनर्जी को सीख लेने को कहा है। उन्होंने साथ ही कहा कि ऐसी परिस्थितियों से सीख लेकर वे पहले पश्चिम बंगाल को अवैध बांग्लादेशी घुसपैठ से बचाए। उन्होंने राजनीतिक पार्टियों को चेतावनी दी है कि वे असम में एनआरसी मुद्दे को लेकर सांप्रदायिकता न फैलाए। यह एक पारदर्शी प्रक्रिया है जिस पर सुप्रीम कोर्ट की नजर है। तलाशी चौकियों पर बांग्लादेशी घुसपैठ की जांच से बराक घाटी के लोगों को हो रही असुविधाओं पर उन्होंने कहा कि बराक घाटी के लोग भारतीय हैं, इसलिए उन्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है। जरूरत पड़ने पर वे KSU, ASU और नेसो से संपर्क कर सकते हैं। We like to warn the political parties, don't politicalize this issue, don't communalize this issue. It is a legal process, it is a transparent process and it is continuously monitored by the Supreme Court of India. And we have full trust on Supreme Court of India. KSU and ASU, we had discussed in presence of NESO. So the people residing in Barak Valley, they are saying that, okay, why this harassment? So we like to tell them, the people of Barak Valley, the Indian citizens, they should not fear. If they face any problem, they can contact KSU, ASU and NESO. We'd like to, because Mamata Banerjee is a very experienced political leader, their border is porous. Illegal Bangladeshis, they're entering into West Bengal also. So they will face the same problem there. So we'd like to tell them, learn and listen from the situation we have faced in Northeast and save your own West Bengal first from the influx of illegal foreigners from Bangladesh. So there should be so motto. Verification so that no illegal Bangladeshi name can include there. And regarding that part, today we had discussed with KSU also. Already this is now taken over by Meghalaya government. Now Meghalaya, it's a duty of the government actually. It is not the duty of NESO, ASU or KSU. It's the duty of the government to check influx. And we are a step forward to solve this facts foreign national problem. See,
See, now the parliament is now rowing. Why? The NESO and other student bodies, we had to fight. In last 32 years, we are fighting. Nobody is listening. See, the central leaders, the political parties of the country, they don't think there is a country beyond Calcutta. They don't think there is a part of the country that there is Northeast exists. So they are not taking this issue seriously. Now, as because in Assam the process is on, they are too monitored by the Supreme Court, now the parliament is halted. त्रिपुरा के मुस्लिमों में इस बार अपने पवित्र त्योहार ईद के आयोजन को लेकर असुरक्षा महसूस हो रही है। आगामी 22 अगस्त को ईद है, ऐसे में त्रिपुरा राज्य जमीयत उलेमाए हिंद ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन कर यह आरोप लगाया कि त्रिपुरा में अपने धार्मिक संस्कारों के आयोजन में मुस्लिमों को परेशानी झेलनी पड़ती है। संगठन के अध्यक्ष मुफ्ती तैबुर रहमान ने कहा कि राज्य के कई स्थानों पर कुछ लोग मुस्लिमों को उनके धार्मिक संस्कारों के पालन में रुकावट डालते हैं। उन्होंने राज्य सरकार से ईद के मौके पर मुस्लिमों की सुरक्षा सुनिश्चित करने का आग्रह किया है। जो ईद आ रहे हैं, ईद में कुर्बानी करते हैं, वो आज से नहीं, तकरीबन 4000 साल से वो कुर्बानी किया जा रहा है। तो कुर्बानी को अमन अमान के साथ आदमी उसको करे, उसमें कोई रुकावट ना डाले, उसका भी हुकूमत एडवांस उसका इंतजाम करे प्रशासन के जरिया से। लोग क्या कहेगा, मैं क्या कहूँगा, आप क्या कहेंगे, वो क्या कहेगा, ये हमारा बुनियादी हक है, फंडामेंटल राइट है। उनमें लोग क्यों मतलब रखेंगे, मतलब करेंगे, मतलब कि तुम गाय ना करना पड़ेगा, तुम ये ना कहो, तुम वो ना कहो, ये तो बिल्कुल हिंदुस्तान के दस्तर के खिलाफ उनका मतलब है। इस पर हुकूमत को चाहिए कि अपने कंट्रोल से उसको और आदमी को अपना जायज हुकूक अदा करने का उसको इख्तियार दिया जाए। ईद के मौका में वो तो बहुत से गैजों किया जाएगा, तो रुकआउट करने का अंदेशा है, इसलिए हम मतलब कर रहे हैं, क्योंकि 4-5 जगह में कुछ लोग गैस जमा करने में रुकआउट डाल रहा है, इसलिए हमने एडवांस मतलब शांतिपूर्ण हमने अमान के साथ ईद हो।